बारिश के मौसम में टुनटुनी चिड़िया का पुराना घोंसला टूट जाता है। वह हरे भरे केले के पत्तों, अमरूद, पीपल के पत्ते और तिनके इकट्ठा कर मजबूत घर बनाती है। मेहनत से केले के चौड़े पत्तों को छत बनाकर नीम की पत्तियों से दीवारें तैयार करती है। मूसलाधार बारिश आती है, लेकिन उसका घर सुरक्षित रहता है। कटफोड़वा पक्षी भी दीवारें मजबूत करता है। टुनटुनी कहती है, यह मेरे सपनों का किला है। जंगल के सभी पक्षी उसकी हिम्मत से प्रेरित होते हैं। मेहनत और लगन से कोई भी सपना पूरा होता है। 98 शब्द 3।